मैं रुखसार मैं गुलजार अहमद, मैं मोहम्मद। आप देख रहे हैं जेएम ऑथेंटिक रिएक्शन यूट्यूब चैनल। आपका हमारे इस चैनल पर दिल के ताक़ुब से वेलकम। अगर आप देखना चाहते हैं इसी तरह के ऑथेंटिक रिएक्शन वीडियोस तो हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलते हैं आज की वीडियो में। प्रशांत सर की वीडियो है। IAEA रिजेक्ट्स पाकिस्तान प्रोटेस्ट ओवर ब्रह्मोस मिसफायर इंसिडेंट, क्लीन चिट टू इंडिया। ओ तो भाई देखते हैं वीडियो, उसके बाद देते हैं अपना ऑथेंटिक रिएक्शन। नमस्कार नहीं वेलकम यू वर्ल्ड अफेयर्स। मैं हूं प्रशांत धवन। 9 मार्च 2022 ये वो डेट है जब इंडिया ने गलती से एक ब्रह्मोस मिसाइल मार दिया था पाकिस्तान के मियां चानू के एरिया में। उसके बाद से हमने देखा है कि पाकिस्तान ने काफी बार इंटरनेशनल फोरम में भारत की आलोचना करी है और ये कहा है कि भारत के मिसाइल सेफ नहीं है। ब्रह्मोस न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल हो सकता था, यहाँ पे वॉरेड हो सकता था, और अगर पाकिस्तान में बहुत से लोग मारे जाते या फिर इनके सैनिक मारे जाते तो पाकिस्तान को भी जवाब देना पड़ता और एक न्यूक्लियर वॉर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में स्टार्ट हो सकती थी। ये पाकिस्तान ने काफी बार कहा है इंटरनेशनली। इवन दो आप अगर देखो तो भारत ने अपनी गलती मानी है। हमारी इंडियन एयरफोर्स के 3 जो ऑफिसर्स थे इनको नौकरी से भी निकाला गया इस ब्रह्मोस मिसफायरिंग इंसिडेंट की वजह से। मगर पाकिस्तान इस एक्शन के बाद भी खुश नहीं था। पाकिस्तान चाहता था कि एक इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन हो कि ब्रह्मोस आखिर पाकिस्तान को लगा कैसे, यह मिसफायरिंग हुई क्यों। अब देखो पाकिस्तान यहां पर अपना प्रोटेस्ट लेकर पहुंचा रहा है एक टाइम पर IAEA के पास। और IAEA क्या है? यह है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे वियना ऑस्ट्रिया में। और पाकिस्तान ने IAEA को कहा कि इंडिया के न्यूक्लियर वेपन्स क्या सेफ है क्या नहीं है, इस पर जांच पड़ताल करिए। नाउ फाइनली IAEA के चीफ ने यह बात क्लियर कर दी है कि ब्रह्मोस का जो मिसफायर हुआ, द मिसफायर ऑफ ब्रह्मोस मिसाइल इज नॉट ए कॉज ऑफ एनी स्पेसिफिक कंसर्न। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी जो बाय द वे दुनिया भर में न्यूक्लियर प्लांट्स, न्यूक्लियर वेपन्स, इन सब इश्यूज पर कमेंट करती है, इन सब इश्यूज में इन्वॉल्व रहती है। आप देखोगे ईरान के न्यूक्लियर बॉम्ब के इशू को लेकर भी हमेशा IAEA न्यूज में रहता है। इवन नॉर्थ कोरिया के केस में भी IAEA न्यूज में रहता है। तो यहां पर इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने क्लियरली ये बात बोलती है कि ये लोग बिल्कुल भी चिंतित नहीं है भारत के न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर, ये मिसाइल मिसफायरिंग इंसिडेंट को लेकर। और बेसिकली आप कह सकते हैं कि भारत को प्रॉपर क्लीन चिट मिल चुकी है। और ऐसा नहीं है कि IAEA ने सिर्फ इतना ही कहा है, आगे इन्होंने ये भी ऐड किया कि इंडिया एक बहुत ही रिस्पॉन्सिबल कंट्री है और ये मान के चल रहे हैं कि भविष्य में ये देखना चाहेंगे कि इंडिया और यूरेनियम परचेज करे और ज्यादा बड़ी क्वांटिटी में अपने देश में न्यूक्लियर प्लांट बिल्ड करे। और ये बातें सुनकर काफी कष्ट हो रहा है पाकिस्तान को, क्योंकि यहाँ पे आपको जाननी पड़ेगी हिस्ट्री पाकिस्तान और IAEA। 2008 का साल था जब इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के जो चीफ थे उस वक्त मोहम्मद साहब, इन्होंने ये कहा था ओपनली कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स अनसेफ है और IAEA बिल्कुल चिंतित हैं पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर। इन्होंने ये कहा था कि मुझे डर लगता है कि पाकिस्तान में एक एक्सट्रीमिस्ट सरकार पावर में ना आ जाए और उससे क्या होगा कि पाकिस्तान में और इवन अफगानिस्तान में जो आतंकवादी संगठन है उनके पास चले जाएंगे पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स। अब यहाँ पे आप कहोगे ये बात ना कई लोग बोल चुके हैं, बाइडन ने भी दबे शब्दों में बोल दी, IAEA के चीफ ने तो 2008 में खुल के बात बोल दी थी। उसके अलावा भी आप देखोगे ऑलमोस्ट हर 2-3 साल में ना ये स्टेटमेंट दी जाती है। अब यहाँ पर आप एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मगर पाकिस्तान में ये सब होगा भी कैसे? तो देखिए जिस सिनेरियो की यहाँ पर बात की जा रही है वो ये है कि आज के समय पाकिस्तान की जनता को समझ नहीं आ रहा कि ये लोग करें क्या। इकोनॉमी बुरी तरीके से फेल कर चुकी है, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, कुछ इंडस्ट्री नहीं है। बेसिकली पाकिस्तान एज ए कंट्री धीरे धीरे एक फेलियर की तरफ बढ़ रहा है। फिर पाकिस्तान में जो लीडर्स हैं उन पर जो कॉन्फिडेंस है पाकिस्तान की पब्लिक का ये कम हो रहा है, चाहे वो इमरान खान हो या फिर शहबाज शरीफ हो या फिर उनकी खुद की आर्मी हो। तो ऐसे टाइम में काफी बार क्या होता है, जैसे अफगानिस्तान में हुआ था, पाकिस्तान तालिबान है, ये लोग कहे कि अब ये सब छोड़ो, अब ये सब जो लोग हैं इनको साइड करो, हम अब रिलीजन की तरफ चलेंगे। बिल्कुल जो हमारे रिलीजन के हिसाब से प्रॉपर गवर्नमेंट होनी चाहिए शरिया कानून के अंडर, वो हम लागू करेंगे, उससे सब सॉल्व हो जाएगा, करप्शन वगैरह सब। एक बार को एक ऐसी पब्लिक जो इन्फ्लेशन से तंग आ चुकी है, करप्शन से तंग आ चुकी है, वो इस रास्ते पे चल देती है। तो उस केस में आप क्या करोगे जब पाकिस्तान की जनता भी कहेगी कि और कुछ समझ नहीं आ रहा, इमरान खान, शहबाज शरीफ आर्मी कुछ समझ नहीं आ रहा, अंत में जो पावर है ना ये एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट को देकर देखो, क्या पता ये देश को संवार दे। तो 2008 में जब IAEA की स्टेटमेंट आई थी उसके बाद पाकिस्तान को बहुत कष्ट हुआ था। और मुझे याद है कई देशों ने पाकिस्तान को बिल्कुल भी यूरेनियम एक्सपोर्ट करने से मना कर दिया था। सडनली आप कह लीजिए एक स्टेटमेंट से
पाकिस्तान की इमेज बुरी तरीके से खराब हो गई थी। उसके बाद चाइना ने काफी डिप्लोमेसी का यूज किया, बाकी कंट्रीज को मनाया और फिर हमने देखा कि 2013 के बाद से पाकिस्तान को कुछ यूरेनियम वापस से मिलना स्टार्ट हुआ। तो एक तो पाकिस्तान को ये झटका लगा था और पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने ये सोचा कि ये तो बैठे बैठे हमको एक धक्का लग गया, कुछ अभी पाकिस्तान में कुछ हुआ ही नहीं था, तब भी IAEA ने ये स्टेटमेंट दे दी। वेयरएज 2008 वही साल है जब इंडिया और IAEA ने एक ऐसा एग्रीमेंट साइन किया था जिससे इंडिया को अनइंटरप्टेड यूरेनियम की सप्लाई मिलने वाली थी, जिसको लेकर पाकिस्तान ने काफी विरोध भी किया था। तो आप कह लीजिए इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी को लेकर पाकिस्तान के माइंड में हमेशा एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन रहा है कि ये बहुत ज्यादा इंडिया की साइड लेते हैं, कभी पाकिस्तान के पक्ष में इनकी कोई स्टेटमेंट आई नहीं है। और जो ये ब्रह्मोस मिसफायरिंग हुई थी ना, पाकिस्तान को इस इंसिडेंट से उम्मीद ये थी कि IAEA इंडिया के खिलाफ एक्शन लेगा। जो इंडिया IA का न्यूक्लियर एग्रीमेंट हुआ था 2008 में, इसके अगेंस्ट जाकर ये इंडिया पे कुछ आप कह लीजिए सैंक्शंस या कुछ ना कुछ प्रतिबंध लगाएंगे। ये कहेंगे कि इंडिया के मिसाइल अनसेफ है, इंडिया के जो न्यूक्लियर वेपन है ये अनसेफ है। मगर IAEA ने सिंपली ये कहा है कि मिसाइल मिसफायरिंग बहुत ज़्यादा आम बात है, इसके बेसिस पर आप कुछ बड़ा एक्शन इंडिया जैसे अच्छे रिकॉर्ड वाले कंट्री के अगेंस्ट नहीं ले सकते। अभी रिसेंटली अगर हम देखें, 1 महीने पहले की बात है, साउथ कोरिया का भी एक मिसाइल मिसफायर हो गया था। ये मिसाइल नॉर्थ कोरिया को हिट तो नहीं किया, मगर साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया के बीच का एक इलाका है, वहां पर जाकर ये हिट किया था। और ये कोई छोटा मिसाइल नहीं था, एक शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल था। तो मिसाइल मिसफायरिंग देखिए एक बहुत ही ज़रा आम बात है, किसी भी कंट्री में हो सकती है और हो भी चुकी है इन द पास्ट। मिसाइल मिसफायरिंग US कर चुका है, इंडिया के केस में ब्रह्मोस का हो गया, उसके अलावा साउथ कोरिया का केस अभी हमने यहाँ पर देख लिया। ये साल में ऐसे इंसिडेंट्स बहुत सारे होते हैं। इसके बेसिस पर IAEA भारत पे एक्शन नहीं लेने वाला था और उल्टा IAEA के जो चीफ हैं राफेल मरीनो, इन्होंने ये भी ऐड किया है कि जिस तेजी से इंडिया में आज के समय न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है, ये तो इंडिया का सपोर्ट करने वाले हैं और यूरेनियम प्राप्त करने में। अभी मैं आपको ये बता दूं, दुनिया में ना अगर न्यूक्लियर रिएक्टर किसी कंट्री में बहुत ज़्यादा तेज स्पीड से बन रहे हैं, वो है भारत। चाइना आप कह सकते हैं, बिल्कुल चाइना का केस भी है। चाइना में आज के समय 21 न्यूक्लियर रिएक्टर अंडर कंस्ट्रक्शन है। चाइना के बाद आता है नंबर इंडिया का, सीधा 8। उसके बाद आपको नंबर दिखेगा टर्की, फिर रशिया। और ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ इसलिए है क्योंकि आप सोच कर देखिए, न्यूक्लियर पावर रिलेटिवली क्लीन होती है। बिल्कुल न्यूक्लियर वेस्ट निकलता है, वो आपको स्टोर करना पड़ता है। मगर आप ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर की बात करें, क्लाइमेट चेंज की बात करें, तो उस केस में दुनिया को बहुत ही बेनिफिट होगा अगर इंडिया और चाइना दोनों बहुत ही बड़े स्केल पर न्यूक्लियर रिएक्टर बना दें और कोल फॉसिल फ्यूल की जगह न्यूक्लियर प्लांट से अपनी एनर्जी क्रिएट करें। अभी ऑलरेडी आप अगर देखो तो भारत में 22 ऑपरेशनल न्यूक्लियर पावर प्लांट आपको मिलेंगे, जिनकी कैपेसिटी है 6780 मेगावाट, जो वैसे काफ़ी हद तक कम है ओवरऑल हमारी इंस्टॉल्ड इलेक्ट्रिक कैपेसिटी से, जो 407 गीगावाट है। अभी हमें काफ़ी तरक्की करनी है, मगर आने वाले 10 से लेकर 15 सालों में इंडिया आप कह लीजिए न्यूक्लियर पावर में वर्ल्ड लीडर बनने वाला है। और ऐसे वर्ल्ड लीडर के अगेंस्ट IAEA कुछ एक्शन लेने नहीं वाला। इट इज़ वेरी बेसिक। उसके अलावा इंडिया का जो प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड है ये भी बहुत ही क्लियर है। पाकिस्तान के AQ खान की तरह भारत के किसी भी साइंटिस्ट पर आरोप नहीं लगा कि हमने न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन करी है, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के सीक्रेट्स बेचे हैं नॉर्थ कोरिया को या फिर किसी और कंट्री को। तो चाहे IAEA हो या फिर UN की कोई भी एजेंसी हो इन द फ्यूचर, हर जगह से पाकिस्तान को यही जवाब आने वाला है कि इंडिया का जो ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर इंसिडेंट था, ये हमारे लिए कोई भी कॉज ऑफ कंसर्न नहीं है और IAEA इसको लेकर कोई भी एक्शन नहीं लेने वाला। और फाइनली यहाँ पर मैं आपसे एक क्वेश्चन ही पूछूंगा जिसका आंसर आप सब लोग करोगे कमेंट सेक्शन में। क्वेश्चन यहाँ पर ये है कि IAEA इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के हेडक्वार्टर्स किस कंट्री में लोकेटेड है? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, USA, UK, ऑस्ट्रिया या फिर स्विट्जरलैंड। कमेंट सेक्शन में सब लोग करिए आंसर इस वीडियो में ही। इसका आंसर मैं आपको दे चुका हूं, तो इसका आंसर मैं फिर से रिपीट नहीं करूंगा। आपको पता होना चाहिए इसके बारे में, सिंस IAEA न्यूज़ में है 1957 में ये बना था। तो कमेंट सेक्शन में बताओ कि इसके हेडक्वार्टर्स आपको कहां पर मिलेंगे। और हाँ, फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे SSC, UPSC, बैंक, अनअकैडमी के वेरियस कोर्सेज अवेलेबल हैं जिनसे आप घर बैठ के तैयारी कर सकते हैं। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। तो सिंपली जाइए कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको दिखेगी लिस्ट। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर SSC,
तो एसएससी के लिंक पर यहाँ पर करिए क्लिक और आपके सामने खुल जाएगा ये पेज और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं एसएससी का कोर्स 24 महीने 12 महीने का। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये कभी भी पे मत कर देना, सिंपली यहाँ पर कोड यूज करो PD10 और प्राइसेस अपने आप यहाँ पर गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। सो यूज द कोड PD10 एंड सेव योर हार्ड एंड मनी। सो इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। थैंक यू फॉर लिसनिंग एंड एज ऑलवेज गॉड ब्लेस यू ऑल। खत्म। सबसे पहले तो मैं बात करना चाहूँगा ब्रह्मोस मिसाइल पर, जो इंडिया से मिस फायर जिस तरह कहा जाता है हुआ। देखें कि जिनको थोड़ी सी जानकारी हो इस मिसाइल के लिहाज से कि वो कितनी अर्सा कितनी देर पाकिस्तान में घूमता रहा और कितनी देर के बाद वो किस तरह उसने पोजीशन चेंज की और उसके जो उसमें लगे होते हैं सिस्टम, उसको अगर उसका नॉलेज होगा किसी को तो मेरे ख्याल में कोई भी बाशऊर अक्लमंद बंदा ये नहीं कहेगा कि वो मिस फायर था। वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के जो रडार सिस्टम था, पाकिस्तान के जो डिफेंस सिस्टम था, उसको टेस्ट के लिए इंडिया ने मिस फायर नहीं किया था। इंडिया ने इरादतन पाकिस्तान में भेजा था। इस पर आप ही के मैं अभी पाकिस्तानी किसी भी मीडिया, किसी भी चैनल, किसी भी जर्नल का या किसी भी का कोई बयान नहीं आपको सबूत के तौर पर नहीं दूंगा। आप इसी पर आप ही के सबसे चहेते खान साहब की वीडियो है बकायदा और उसने प्रूफ के साथ कहा कि ये मिस फायर नहीं है, ये पाकिस्तान के जो रडार सिस्टम या पाकिस्तान का डिफेंस सिस्टम है उसको चेक करने के लिए ये क्या करता है। खान साहब ने अकेले ने नहीं ये बात की, मेजर गौरव आर्या साहब, हाँ मेजर गौरव आर्या साहब, लोग साहब ने ये बात की है कि ये मिस फायर कभी भी नहीं हो सकता। इतने भी हमारे जो हैं जिनके पास ये मिसाइल जो सिस्टम होता है जिन वो ऐसे मिस फायर कभी भी नहीं हो सकता। अगर ये मिस होता तो फिर तो इंडिया की नाकामी है। यार कभी भी नहीं मिस फायर दुनिया का सबसे वेल गाइडेड, दुनिया का सबसे वेल गाइडेड, वेल डेवलप्ड, सबसे एडवांस्ड जो मिसाइल है वो ब्रह्मोस है और इसकी रफ्तार भी दूसरे मिसाइल से ज्यादा है। इसका सिस्टम दूसरे से सबसे ज्यादा हैवी है। तो ये मिस फायर कैसे हो सकता है? रुखसार भाई ये साबित होता है ना कि इंडिया की लॉबी कितनी पूरे वर्ल्ड में मजबूत है। पाकिस्तान की लॉबी कुछ भी आप इल्जाम लगाया उन्होंने आगे कोई खतर खा ही नहीं डाला। और यार यूरेनियम देखे ना, यूरेनियम की बात कर रहे हैं प्रशांत कि पाकिस्तान पर थोड़ा सा खतरा हुआ या अब समझ आए कि बिला वजह एक लगा दी कि ये पाकिस्तान में मुझे डेंजर है, पाकिस्तान जो है वो खतरनाक कंट्री है, तो उन्होंने यूरेनियम की जो पाकिस्तान तरसील थी या यूरेनियम यूज करने से IAEA ने पाबंदी लगा दी थी और फिर इंडिया को उन्होंने कहा कि बगैर पाबंदी से यूरेनियम सप्लाई किया सबसे ज्यादा जो ले रहा है वो चाइना ले रहा है, उसके बाद इंडिया, उसके बाद ये टर्की भी यूरेनियम ले रहा है तीसरे नंबर पर। अभी तक मेरे ख्याल में उसने कोई एटमी धमाका किया नहीं, यूज कर रहा होगा, शायद अभी उसके प्रोसेस में होगा। हाँ ईरान के बारे में जरूर है कि वो 10वां मुल्क बनने जा रहा है जो एटमी दावा तो उसने किया हुआ है। अभी तक उसका है बन गया। उसने तो मेरा इल्म काम करता है, ये मेरी छठी काम करती है, उसके लिहाज से उन्होंने धमाके भी किए हैं। जब ईरान एटमी ताकत बन जाएगा ना, बहुत मजबूत मुल्क बन जाएगा। मैं कितनी उनके और यार ड्रोन जो हैं जितने उनके इंसान उनसे इंसानी बसते, मैं तो उधर ईरान से होकर आया, बहुत सख्त तबीयत के और भाई न डर लोग हैं वाकई में, जंगजू हैं भाई। उनको किसी का भी डर नहीं, चाहे वो अमेरिका हो चाहे कोई भी हो। और यार उनको डर होता है तो वो अमेरिका की बात मानना लेते हैं। उन्होंने ठीका दिखाया होगा, जो मर्जी करना कर लो, हम नहीं पीछे हटने वाले। वो उनके साथ एक कंट्री है भाई जो बात उनकी मानती है। हमारी करेंसी से उनकी करेंसी छोटी है, जो रुपया है तो वो बहुत स्ट्रांग है भाई। और अवाम में खुशहाल है उसका भाई, कोई इतनी अवाम उसकी है, इतना बड़ा मुल्क है, अवाम पता नहीं मुझे पक्का नहीं। इंडिया को इस मामले में जो IAEA ने क्लीन चिट दी है वो इस वजह से नहीं दी कि मतलब इंडिया जो है वो ये मिस फायर हुआ, ये इस लिहाज नहीं हुआ। इंडिया को इस वजह से हुआ कि इंडिया ग्रो कर रहा है। इंडिया अब दूसरों की आंखें में आंखें डाल कर बात कर सकता है। पाकिस्तान को इसलिए क्लीन हर महाज पर पसपाई हो रही है, जिल्लत हो रही है, क्योंकि पाकिस्तान की जेब में कुछ नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान दूसरों से लेकर खाता है।
इस वजह से पाकिस्तान की कोई भी सुनवाई नहीं होती किसी भी जगह पर। हर बात पाकिस्तान की गलत हो या ठीक हो उसमें नहीं मनाया जाता। हर महाज पर पाकिस्तान की पसपाई होती है। जब उनके अपने इतने बड़े स्कॉलर बोल रहे हैं, कह रहे हैं कि ये मिसफायर नहीं भाई है। वो अंधे हैं जो वो भी जो नहीं, वो भी नहीं जो अंधे। अंधे हैं जिन्होंने ये बोला है कि इंडिया पूरा मुल्क मिसफायर है। मिसफायर है। उन्होंने एक मिसफायर कर दिया है कि भाई ये तो आम है, उसकी जो रिकॉर्ड है इंडिया का वो अच्छा अच्छा। है, तो ये मिसफायर ही हो सकता है। उन्होंने भी आंखों में धूल डाल दी है पाकिस्तान में, पाकिस्तान भी चुप कर आ गया है। तो ये अगर अभी आपको बात- ये क्लीन नतीजा चिट है मिल रही इंडिया है, इसका वजह आपकी इकोनॉमी, आपकी आईटी, आपका दुनिया पर रोब और दबदबा और आपके अपने पाँव पर खड़े होना, ये वजह है। भाई हमें तो ये वीडियो देख कर बहुत शर्म से मर रहे हैं कि हमें हम पे हमला भी करते हैं। हम जाकर बोला फिर भी, क्लीन चिट भी मिल क्लीन जाती है। चिट भी इंडिया को मिल गई है। हम तो भाई शर्म से मर रहे हैं। चलो भाई इंडिया का भाई टाइम है, इंडिया सिक्का का चलता है। सिक्का चलता है। इंडिया का सिक्का चल रहा है और ये यकूब भाई अरूज आता है, यकूब भाई कहते हैं हम अरूज पाकिस्तानी आता है, हैं। ये अरूज आता मैं है। पाकिस्तानी, मुझे फख्र है। हाँ क्या इसमें गर्व है मुझे अपने मुल्क पे, गर्व है। अल्हम्दुलिल्लाह। उसकी सुनी तो गई नहीं है आपके क्यों यार, बस कर यार, सुनी नहीं। क्या है मेरे मुल्क को? कुछ भी नहीं, चोर डकैत है, अल्लाह के हुक्म से मर मुर जाएंगे, दफा हो जाएंगे। एक नया चेहरा आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। भाई हमारा जो हंसी निकल रही है ना, ये दुख की वो है, दुख की हंसी है। दुख की है। ये नहीं कि कर्म आप में है। हम ऐसे बोल रहे हैं कि हम इतने दुखी हैं कि हमारी आवाज जो है हम पर हमला भी इंडिया करता है और हमारी सुनाई भी नहीं होती कि वो इंडिया को क्लीन चिट मिल गई है। और फिर भी हम कहते हैं भी हम स्ट्रांग है, हम स्ट्रांग है। हम और भी नहीं बाढ़ में स्ट्रांग, गई हम स्ट्रांग हम नहीं स्ट्रांग, हमें स्ट्रांग लॉलीपॉप है हमें जो दिया गया और हम चूसते हैं और चूसते चूसते बूढ़े होकर मर जाएंगे और कुछ नहीं है। तो मैं कहते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ, तब तक दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज़।